अस्सलाम वालेकुम। आपका एक बार फिर खैर मकदम है। स्वागत है आपके अपने ही चैनल वसीम राजा जयपुर में। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि हम इस यूट्यूब के चैनल के माध्यम से आपको रोज़ाना ऐसी नई नई जानकारियाँ देते हैं जो कि हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी से जुड़ी हुई होती हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है सूखी खांसी। सूखी खांसी को दूर करने का एक बहुत ही सरल घरेलू और अचूक नुस्खा मैं आपको बताने जा रहा हूँ। आप इस पर गौर फरमाइएगा। आपको करना क्या होगा, आपको 15-20 ग्राम गाय का घी लेना है और 20 से 25 काली मिर्च आपको एक कटोरी में रखनी है। और इसको आप किसी बर्तन में लेके और गरम करें। 15-20 ग्राम आपने देसी घी ले लिया गाय का और उसके अंदर आपने 20 से 25 काली मिर्च डाल दी और इसको आपने गरम किया। और जब काली मिर्च कड़कड़ाने लगे, आवाज़ आने लगे और जब काली मिर्च ऊपर आ जाए तो आप इसको उतार कर ठंडा कर लीजिए। पूरा नहीं, पिसी हुई मिश्री आपको इसमें डालनी है और इसका सेवन करना है। थोड़ी गरम गुनगुने ही आप काली मिर्च को आप चबा के अच्छी तरह खा लें। तो ये बड़ा ही बहुत ही कारगर और अचूक उपाय है। ख़ास तौर से जिन्हें खांसी है वो इसका उपयोग सुबह शाम कम से कम 2 दिन तक इसका उपयोग करें और बिल्कुल उनकी खांसी दूर हो जाएगी। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। ओके, अल्लाह हाफिज़।